हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे साथ आज एक पेशेंट है। इन्हीं से लोगों का ट्रीटमेंट हुआ, जैसे उनके मम्मी का ट्रीटमेंट यहाँ पे चालू है, जो कि उनको एंक्लोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस हुआ है। और जो क्या हो गया, बॉडी उनकी ऐसे झुक गई है आगे। और उसके साथ साथ क्या हो गया है, अर्थराइटिस। और तीसरा जो हुआ है, नी, बैक और नेक तीनों चीज लॉक हो चुका है। और दूसरा जो उनका इनके यहाँ जो ट्रीटमेंट चल रहा है, इनके बड़े भाई का चल रहा है, जो कि उनको है शाटिका पेन जो हो रहा है, कि जो कि कमर से दर्द पूरा नीचे तक नीचे जाता है। तक है। कितने सालों से उनको तकलीफ है? उनको कुछ 4 साल से है। 4 साल से उनको तकलीफ है। अब उनके बाद ये है, क्या नाम है आपका? पूजा। पूजा जी। तो ये पूजा है कि आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पे दर्द हो रहा है। यहाँ पे? और थोड़ा थोड़ा मतलब पीठ तक इधर पेट में तक पूरा आता है। दर्द जा रहा है। तो मतलब अभी स्टार्ट हुआ है, तो ये प्रिकॉशन के लिए हम्म, मतलब ट्रीटमेंट दे रहे हैं, जिससे कि इनके घर में 2-3 लोगों को ऐसे चल रहा है और काफ़ी सालों से सफ़र कर रहे थे, और ट्रीटमेंट बहुत कुछ कराया, एक्सरसाइज, ना। जो कि प्रॉपर जी। वो ठीक नहीं हो पा ठीक रहे। नहीं हो पा तो रहा है। इसके लिए ये करा रहे हैं कि जिससे हमें कोई आने वाले टाइम में तकलीफ तकलीफ ना ना हो। हो, कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। तो हम इनकी आज थेरेपी करेंगे, पूरा प्रॉपर कायरोप्रैक्टिस असेसमेंट करेंगे, हम्म, इसमें कि नेक और होल स्पाइन को हम सेट करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दर्द है? हाँ जी। यहाँ पे हाँ, ये पूरा गर्दन ये दर्द है। पूरा जा रहा है आपको, मतलब पूरा फुल नेक पेन हो रहा है हम्म, आपका, जो कि स्टीफ भी हो चुका है। स्टिफ हो गया है। यस, स्टीफ हो गया। एक लंबी सांस लो, क्या छोड़िए, बॉडी लूज, और रिलैक्स। सही है, हम्म, बॉडी लूज। गर्दन को वापस ऊपर देखिए, ऊपर देखिए। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िए। सही है। हम्म, अच्छा लग रहा है। रिलैक्स। बस, बस, बस। बॉडी लूज। बॉडी लूज। आउच। हो रहा है। हम्म, आउच। अब अच्छा लग रहा है थोड़ा। लूज। आराम। आपको ऐसे दबाइए, ऊपर देखिए, ऊपर देखिए। आउच। आउच। ठीक है। मैं बहुत आराम मिला मुझे, यहाँ पे मेरा दर्द चला गया। चला गया? हम्म, अभी और चल जाएगा, जो जैसे
सीधा बैठ। सही है। बॉडी लूज। आह, क्या हुआ? अच्छा लगा। क्या हुआ? कहाँ से कहाँ तक गया? खिंचाव कहाँ से कहाँ तक आया? सिर्फ यहाँ तक ही आया। यहाँ तक आया। नेक्स्ट से थोड़ा सा, फिर लास्ट थोड़ा वाला। सा रहेगा भी खींचा हूँ ना पूरा, पूरी स्पाइन यहाँ से यहाँ तक थोड़ा सी तक पूरा सेट किया हाँ है। बस यहीं तक ही हुआ यस है। यस यस। उफ, थोड़ा सा चल के देखो अभी कहाँ कहाँ हो रहा है, प्रेशर आ रहा है। प्रेशर बस यहीं से यहीं तक जो आया। है हाँ। अभी बस और कुछ कुछ जो आपको दर्द हो रहा था वो गर्दन में, चला गया। पूरा मुंह करके देखो गर्दन में, और जो ब्लड हो रहा था कैसा बस लग रहा है? हाँ, अच्छा लग रहा है। लिट्स बस यहाँ पे थोड़ा सा हो रहा प्रेशर है, आया है प्रेशर आ रहा तो भी निकल जाएगा, उसको हम अभी ट्रैक्शन दिए ना उसको खींचे तो हो है। जाएगा। बैठ जाए, लेट जाए।